कुछ इस प्रकार का साउंड आता होगा आपके फ़ोन में। तो इस वीडियो में मैं यही सॉल्व करूँगा। हेलो दोस्तों, मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ बीप साउंड या फिर कह ले फ्लैश मैसेज। जैसे बड़ा मोबाइल में, एंड्रॉयड मोबाइल में फ्लैश मैसेज आते रहते हैं, उसी प्रकार से इसमें कुछ टू टू करके कुछ समय पे फ्लैश मैसेज आते रहते हैं या बीप साउंड का ले आते रहते हैं। तो क्या होता है और कैसे सॉल्व करना है, इस वीडियो में मैं पूरा ट्यूटोरियल बनाया हूँ। तो फुल वॉच कर ले और आपका ये जो प्रॉब्लम है सॉल्यूशन की ओर चला जाएगा। कुछ लोग कहते हैं कि बैटरी लो होने के कारण ये होता है, बहुत सारे कमेंट इस पे आते रहते हैं। कुछ लोग कहते हैं नेटवर्क इशू है, लेकिन इसी वीडियो में मैं इस पे बात करूँगा और सॉल्व करके बताऊँगा कैसे होने वाला है। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, आपको इस मोबाइल में काफ़ी सारे इशू देखने को मिलता है और इसी के साथ आपको एक इशू देखने को मिलता है बीप साउंड या फिर कह ले फ्लैश मैसेज का। तो इसको ही आज सॉल्व करेंगे। तो चलिए बात कर लेते हैं। सबसे पहले आपको इसके सेटिंग्स में जाना है, एप्लीकेशन सेटिंग में जाना है, यहाँ इसको ऑन करना है एंड काफ़ी सारे टाइमर, कैलकुलेटर और बहुत सारे ऑप्शन देखने को लाइट वगैरह का मिल जाता है। लेकिन हम लोगों को जाना है सेटिंग में, सिम सेटिंग में। यहाँ पे VI मेन्यू यानी कि इस फ़ोन में लगा हुआ है आइडिया। ज़्यादातर प्रॉब्लम आइडिया के सिम में ही होते हैं। तो इसको ऑन कर लेते हैं। ऊपर में ही आपको फ्लैश करके एक ऑप्शन आ रहा है, तो उस पर आपको क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद आपको एक्टिवेट, सर्विस इन्फो, माई टॉपिक्स, 3 ऑप्शंस देखने को मिल जाता है। यहाँ से आप बैक भी कर सकते हो और ओके भी कर सकते हो। तो हम लोगों को फ्लैश मैसेज को एक्टिवेट है, तो इसको एक्टिवेट पे क्लिक करेंगे। ठीक है, एक्टिवेशन पे क्लिक किए तो यहाँ एक्टिव लिखा हुआ आ रहा है, डीएक्टिवेट लिखा हुआ आ रहा है, शो मैसेज। यानी कि आप यहाँ से 3 ऑप्शन में से कोई एक चूज कर सकते हो। तो मैं बता रहा हूँ उसी अनुसार से आपको चूज करना है। तो यहाँ पे एक्टिवेट अगर आपका है तो यहाँ से आप डीएक्टिवेट पे क्लिक कर ले। ठीक है, अगर डीएक्टिवेट हो जाता है तो आपका जो फ्लैश मैसेज है वो नहीं आएगा। अगर एक्टिवेट अगर आपका है तो कुछ इस प्रकार का शो करेगा, प्रेस ओके टू कंटिन्यू द एक्टिवेशन प्रोसेस। यानी कि ये एक्टिव हो जाएगा और आपके फ़ोन में मैसेज आने लगेगा, फ्लैश मैसेज कहे या बीप साउंड आने लगेगा। तो यहाँ से आप डीएक्टिवेट कर सकते हो। एंड वीडियो कैसा लगा कमेंट कर देना और लाइक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो।